घुमा दो, इंजन घुमा दो। देखियो खींच और कनेक्टिंग गड़बड़ है। रुक यहाँ वापस ला ये देखिए पूरा आएगो। ठीक है तो पूरा फेस बराबर। ठीक है चल घुमा। अब कौन सा 1 नंबर आएगा? हाँ एक नंबर। जो पूरा फेस बराबर आएगो ना। और घुमा थोड़ा। ये तीसरा नहीं है यो ये। भी गड़बड़ है। चल 2 नंबर वही गड़बड़ है बस। कार्बन भी बहुत जम गया ना इनको पूरा।